कैसे हो आप? नेचर जायका विद वैशाली में आप सबका फिर से स्वागत है। दोस्तों, हमारी डेली मील में रायता ये एक चीज ऐसी रहती है जिसके बिना हमारी थाली कंप्लीट नहीं लगती है ना। तो रायते के तो कई सारे टाइप्स रहते हैं कि जैसे कि चुकंदर का रहता है, अलग अलग टाइप के रहते हैं, बूंदी रायता रहता है, फ्रूट रायता रहता है। लेकिन कुकम्बर के बिना रायता अधूरा होता है ना, ऐसे लगता है सबको। लेकिन कुकम्बर ये चीज ऐसी है कि सबको जो है राज नहीं आती है, सूट नहीं होती है। उससे क्या है, जिससे सर्दी से रिलेटेड प्रॉब्लम है, साइनस है, माइग्रेन है, वो लोगों को रायता कुकम्बर का सूट बिल्कुल नहीं करता है। तो स्पेशली उनके लिए मैंने आज अलग टाइप का रायता बनाए। लेकिन इसी बहाने से ये जो है मैं जो यूज कर रही हूँ इसमें इंग्रेडिएंट्स, वो काफी सारे प्रोटीन्स और विटामिन इसी बहाने से हमारे बॉडी में जाएंगे। तो स्पिनच लीव्स भी मैंने इसमें यूज किए। जैसे कि कोरिएंडर लीव्स के बजाय मैंने स्पिनच लीव्स लिए हैं, मतलब पालक लिया है थोड़ा सा कट करके। तो बाकी भी चीजें मैंने ऐसी ऐड की है जो कि हमारे बॉडी के लिए अच्छी रहती है। तो मैं देर नहीं करूंगी और जल्दी से जानते हैं इसके लिए क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए होते हैं। तो दोस्तों, ये मैंने दही लिया है और इसे अच्छे से ब्लेंडर की हेल्प से ब्लेंड किया है मैंने, ताकि इसका जो टेक्सचर है क्रीमी आ जाए। लेकिन आपके पास अगर ब्लेंडर नहीं होगा तो आप मिक्सर में कीजिए, या फिर अच्छे से इसे फेंट लीजिए, अच्छे से चम्मच से या किसी भी मतलब इससे आप फेंट लीजिए। तो लेकिन मैंने इसमें तड़का लगाया है, जैसे नॉर्मल हम हींग और जीरे का तड़का लगाते हैं, वैसे मैंने घी में थोड़ा सा घी लिया था और उसे गर्म करके मैंने उसमें हींग डाला और जीरा डाला, और ये तड़का मैंने इसमें लगा के लिया है दही में। और मैंने ये कद्दूकस किया हुआ गाजर लिया है, क्योंकि ये हमारे बॉडी के लिए काफी अच्छा है, फायदेमंद है। तो रायते के बहाने से डेली हमारे बॉडी में जाता है ये। और मैंने ये यहाँ पे टमाटर लिया है बारीक कटा हुआ, नॉर्मल अनियन लिया है। आप चाहे तो इसके बदले स्प्रिंग अनियन का भी यूज कर सकते हैं। इसमें मैंने पालक ली है बारीक कटी हुई। ये जीरा पाउडर है, ये ब्लैक साल्ट है दोस्तों, काला नमक। ये ब्लैक पेपर मैंने क्रश करके लिए है। दोस्तों, ब्लैक पेपर का ऐसा है कि जिन लोगों को सर्दी से रिलेटेड प्रॉब्लम है, उनको ये ब्लैक पेपर इसमें यूज करने से वो प्रॉब्लम होती नहीं है सर्दी की, इसलिए मैंने इसमें ब्लैक पेपर यूज किया है। ये चाट मसाला है दोस्तों, ये हम जरूरत के अनुसार यूज करेंगे। और ये रेड चिली पाउडर है। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं इसमें गाजर ऐड कर रही हूँ, जो हमने कद्दूकस करके लिया था। इसे अच्छे से हमें मिक्स करना है। और गाजर से जो हमारे ये रायते का कलर है वो बहुत अच्छा आता है। गाजर के बाद मैं इसमें टमाटर ऐड कर रही हूँ। ये अनियन ऐड कर रही हूँ। वापिस से इसे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ मैं। आपको तो पता है, जैसे छोटे बच्चे या कई कई जन को टमाटर ऐसे सब्जी में या इसमें पसंद नहीं होता है, अगर टुकड़ों में डाले तो वो खाते नहीं है। तो इसी बहाने से ये रायते में हम डालेंगे, यूज करेंगे ना, तो आराम से टेस्ट अच्छी लगती है तो खाते हैं। इसके बाद अभी मैं इसमें सारे मसाले ऐड कर देती हूँ। सबसे पहले तो थोड़ी सी जीरा पाउडर, उसके बाद रेड चिली पाउडर थोड़ी सी, और एक ब्लैक पेपर, ये काला नमक है, ब्लैक सॉल्ट। ये आप टेस्ट के अनुसार यूज कीजिए। आप चाहे तो इसमें शुगर भी डाल सकते हैं आपको अगर मीठा रायता बनाना है तो, लेकिन ये मैं नमकीन रायता बना रही हूँ। और दोस्तों, ये रायता नमकीन ही अच्छा लगता है। इसे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ मैं। इसके बाद थोड़ा सा चाट मसाला डाल रही हूँ मैं इसमें, ताकि हमारे रायते की जो टेस्ट है वो अच्छी आए। वापिस से हमें मिक्स करना है। तो दोस्तों, स्मेल तो इसकी काफी खुशबू अच्छी आ रही है। तो लेकिन और दो इंग्रेडिएंट्स बाकी है।
हमारे, उसके बाद तो बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी इसकी। मेरा तो अभी से मन ललचा रहा है इसे खाने के लिए। ये मैंने ब्लैक पेपर डाल दिया थोड़ा सा। ब्लैक पेपर की मात्रा आप आपके अनुसार रखिए। और सबसे लास्ट में दोस्तों, ये जो स्पिनच लीव्स है मैंने जिसे कट करके रखा था वो हमें डालनी है और इसे अच्छे से मिक्स करना है। देखिए इसमें ग्रीन वेजिटेबल भी गया, मतलब ग्रीन सब्जी भी गई, गाजर भी गया, टमाटर भी गया और अनियन भी गया, बाकी मसाले भी गए जिससे हमारा खाना डाइजेस्ट होता है। जीरा पाउडर है, ब्लैक पेपर पाउडर है। तो दोस्तों ये देखिए हमारा ये डिलीशियस रायता रेडी है और ये इतना अच्छा लग रहा है और इसकी खुशबू भी काफी अच्छी आ रही है। तो इसे आप जल्दी से बनाइए। और हाँ दोस्तों, अगर कभी बिरयानी है, कभी हम सोचते हैं ना कि हाँ खाने में अभी रोटी नहीं बनेगी या रोटी बनाने का हमें नहीं कंटाला आता है, आलस आ जाता है, तो कभी खाली राइस रहता है, ओनली राइस रहता है, ज्यादा करके रात के खाने में राइस ही रहता है, तो उसके साथ ये रायता अगर रहेगा, मतलब पुलाव हो गया, बिरयानी हो गई, इसके साथ अगर ये रायता रहेगा ना तो हमारे खाने में चार चांद लग जाएंगे। तो ये इतना मतलब कॉम्बिनेशन टेस्टी लगता है कि राइस और ये रायता बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन लगता है ये। तो आप इसे जरूर बनाइए, जरूर ट्राई कीजिए और जरूर ट्राई करेंगे आप, मुझे विश्वास है आपके ऊपर। तो आप इसे जल्द से जल्द बनाइए और आपके अनुभव मेरे साथ शेयर कीजिए। और आपको अगर मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिए। और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और आपके कोई भी अगर सवाल है या कोई भी क्वेश्चंस है जो रेसिपी से रिलेटेड है, आप कमेंट्स बॉक्स में मुझे पूछ सकते हैं, उसका मैं जल्द से जल्द रिप्लाई दूंगी आपको। काफी सारे जन के मुझे कमेंट्स आते हैं तो मैं उनका रिप्लाई देती रहती हूँ। जैसे मुझे टाइम मिलता है मैं जल्द से जल्द रिप्लाई करती हूँ उनको। तो आप भी अगर कोई आपके आपके मन में कोई डाउट्स है या कुछ भी है तो आप मुझे बेझिझक पूछ लीजिए, तो मैं उसका जल्द से जल्द जवाब दूंगी। तो जल्दी मिलूंगी और एक नए समर स्पेशल रेसिपी में। बाय बाय।